दोस्तों नमस्कार। मैं अमेरिका में हूं। यहां का एक प्रांत है मैसाचुसेट्स। उसका शहर है कैम्ब्रिज, बॉस्टन के पास। वहां पर हूं। यहां रहते हुए मुझे एक अपने गीत की याद आई, विशेष रूप में याद आई, क्योंकि आप अमेरिका में हो। अमेरिका विभिन्न संदर्भों में विश्व पटल पर उपस्थित रहता है। जब भी कोई आतंकवादी घटना घटी है, किसी आतंकवादी का आक्रमण हुआ है, या कभी युद्ध हुआ है, वर्तमान युग ही नहीं बल्कि महाभारत जैसा भी कोई युद्ध हुआ है, उसका जो परिणाम मनुष्य पर पड़ता है, जनसाधारण पर पड़ता है, और विशेष रूप में बच्चों पर, महिलाओं पर पड़ता है, उससे मैं हमेशा ही परेशान रहा हूं, बेचैन रहा हूं, तकलीफ शुदा रहा हूं। यही तकलीफ मुझे बहुत अधिक जब डुबा देती है, तब कहीं ना कहीं कोई ना कोई विचार भी सामने आता है। ये गीत जिसकी मैं बात कर रहा हूं, या जो मैं प्रस्तुत करने जा रहा हूं आज, यह गीत दो स्तरों पर है। एक है विचार और दूसरा संवेदना। इस गीत की शुरुआत में एक शब्द आता है, कबूतर। कबूतर अलग अलग तरीके से इस्तेमाल हुआ है साहित्य में, लेकिन भारत के संदर्भ में और फिर विश्व के संदर्भ में, खासतौर से शुरुआती तौर पर हिंदुस्तान के आजाद हो जाने के बाद, कबूतर को शांति के प्रतीक के रूप में भी देखा गया है। मैंने इसी रूप में इसे यहां इस्तेमाल किया है। देखें, सुने। मेरा गीत और मेरा संग्रह है पंख का नचना। उसी से यह गीत मैं पढ़ रहा हूं। पंख का नचना शीर्षक है। कि दूर तक फैले हुए आकाश में, दूर तक फैले हुए आकाश में फिर कबूतर झेलता है पंख का नचना। दूर तक फैले हुए आकाश में फिर कबूतर झेलता है पंख का नचना। पंख का नचना झेलता है फिर कबूतर, दूर तक फैले हुए आकाश में। एक तिर्यक रेख का उष्मित अतल को तर्कजुट हो काटना। एक तिर्यक रेख का उष्मित अतल को तर्कजुट हो काटना, और स्वयं दीपित दूसरी का, स्वयं दीपित दूसरी का छत्र नीला चिंदियों में बांटना। ताकती हैं फटी आंखें, ताकती हैं फटी आंखें, ठगी कोकिल माथ अंकित भाग्य का पूछना। कि ताकती हैं फटी आंखें,
ठगी कोकिल माठ अंकित भाग्य का पूछना। दूर तक फैले हुए आकाश में फिर कबूतर छेड़ता है पंख का नोचना, फिर कबूतर छेड़ता है पंख का नोचना, फिर कबूतर छेड़ता है पंख का नोचना। छोटे छोटे गीत होते हैं मेरे। नवगीत की बहुत सारी विशेषताओं में आकार की दृष्टि से एक ये भी विशेषता रही है कि गीत अपेक्षाकृत छोटे रहे। तो ये 2 चरणों का गीत है, एक चरण और कि झील की गहराइयों को बाज पंजों का निरंतर ताकना, कि झील की गहराइयों को बाज पंजों का निरंतर ताकना और सहमते खरगोश का आवाज से भी प्राण लेकर भागना। कि झील की गहराइयों को बाज पंजों का निरंतर ताकना और सहमते खरगोश का आवाज से भी प्राण लेकर भागना। तो चीखते टुकड़े हवा के शून्य की ऊंचाइयों तक, चीखते टुकड़े हवा के शून्य की ऊंचाइयों तक, सागरों कुछ ना, चीखते टुकड़े हवा के शून्य की ऊंचाइयों तक और सागरों कुछ ना। फिर कबूतर छेड़ता है पंख का नुचना, दूर तक फैले हुए आकाश में फिर कबूतर छेड़ता है पंख का नुचना, फिर कबूतर छेड़ता है। जी, ये था मेरा गीत।